Good evening everyone and welcome to Grid Up. So the moment you get my voice, please write yes sir, you are audible and visible in the comment section so that we could start our class. So good evening guys, am I audible? Meri awaaz aa rahi hai aap logo ko? Good evening everyone. Okay, so I think I'm audible and visible because I could see. Yes, I have checked by myself. As we all know that we are running a series for MSCT, BHU, BLAT, one shot revision current affairs. Kuch static portion bhi rahega isme. So here we will be discussing the MSCT and BHU, BLAT ke liye important current affairs. And it's a sort of a revision. Okay, so let's start the class. Before moving on, we are having the big bank seal. We are having a 50% seal. So use the code BIG50 to get 50% off on all our Grade Up Super courses. So this is for CLAT, BLAT, Jamia LLB, ELET. If you are preparing for these exams or any other law interest examination, we are having batches for that. So use the code BIG50 to get 50% off. Okay. And these are our Grade Up Achievers. You can pause the video and watch it. And yes, we have just launched our courses. CLAT 2022 Weekend Comprehensive Preparation Course. Okay, best study plan to reach your dream NLU. So do join it if you have not joined it yet and use the code BIG50 to get 50% off. Okay? Yes, Menti quiz hoga Rakshanda. This will happen at the same batch 4 p.m. YT. Okay, so most likely tomorrow there will be a Menti quiz. Okay, at 4 p.m. Okay guys. So let's start with the question number one. The question number one says, what is India's rank out of 46 countries in the Reuters Institute Digital News Report 2021 on levels of overall trust in news? Your options are 21st, 28th, 31st, 36th, 46th. आपको ये बताना है कि Reuters is a very famous news agency जिसने एक report निकाली है Institute Digital News Report 2021. उसमें ये check किया है कि trust in news, कि how much people trust the news channels or the news reporting journalists and all. So उसमें India की rank कितनी है? So they have measured the total 46 countries. You have to tell me what is India's rank in it. Okay guys. Okay. The right answer to this question is yes, right. C, 31st is the right answer. Deepanshu is right. Very good. So India's total rank, you can see it here. India ranked 31 out of 46 countries on level of trust in news. Okay. So 31 out of 46. So basically C is the right answer. Yes, Deepali, Yo-Yo, a lot of people have answered me correctly. This is the report, Reuters Institute Digital News Report 2021, 10th edition. So this is the report that has been published by Reuters. Isko Reuters nahi, Reuters padhte hain, theek hai? Okay, yes. Let's move on to the next one. That is question number two, which says, who has authored the book titled It's a Wonderful Life? Your options are Ruskin Bond, Arundhati Roy, Kiran Desai, Arvind Adiga, Salman Rushdie. These are your options. Kisne ye kitab likhi hai, It's a Wonderful Life? Ruskin Bond ne, Arundhati Roy ne, Kiran Desai ne, Arvind Adiga ne, ya Salman Rushdie ne. These are options guys. And the right answer to this question is A. Ruskin Bond is the right answer to this question. And yes, so the right answer is Ruskin Bond. He is a very, very famous, you can say, author. It's a Wonderful Life, Road to Happiness, written by Ruskin Bond. I hope you all are aware of this person, Ruskin Bond. Yes, Deepali is right. A lot of people like Shweta, Priyanka Bharti, Gohar. A lot of people have answered me. Kumar, Sunny Sahni, Moshahid, Anand Kumar. Yes. So Ruskin Bond, you can say he is a British descent person, but he is living in India and he is an Indian citizen. In a British race se belong karte hain, lekin India mein rehte hain, India ke citizen hai. Theek hai? Okay. So he is a very famous person and right now he is living in Mussoorie. Mussoorie is a very beautiful place in Uttarakhand. Okay, let's move on to the next one, the question number three, which says Union Minister Prakash Javadekar has inaugurated Asia's longest high-speed track, NATTRAX, in which state? Your options are Karnataka, Madhya Pradesh, UP, Gujarat. आपको ये बताना है कि यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर ने एशिया का सबसे लंबा हाई स्पीड ट्रैक नेट ट्रैक्स जिसका नाम है कौन से स्टेट में इनॉग्रेट किया है
एंड दीज आर ऑप्शंस, कर्नाटक, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश या गुजरात. ओके ओके द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज बी, मध्य प्रदेश इज द राइट आंसर. लॉट ऑफ पीपल, दीपांशु गोहर, प्रियंका भाविका, प्रियंका आनंद कुमार, श्वेता, लेट स्टडी, कुमार सन्नी, आरती, यू ऑल आर राइट. एशियाज लॉन्गेस्ट हाई स्पीड टेस्ट ट्रैक इनॉग्रेटेड इन पीथमपुर, ऑल अबाउट 11.3 किलोमीटर नेट ट्रैक्स फैसिलिटी. सो 11.3 किलोमीटर लंबा एशिया का सबसे लंबा हाई स्पीड रोड या हाईवे, वॉट एवर यू कैन से, हैज़ बीन इनॉग्रेटेड बाई यूनियन मिनिस्टर प्रकाश जावड़ेकर. ये अब ये जो यूनियन मिनिस्टर नहीं है, ही हैज़ रिजाइंड नाउ, तो उस टाइम पर ये यूनियन मिनिस्टर थे जब इन्होंने इनॉग्रेट किया. इट्स इन मध्य प्रदेश. ठीक है, यस. सो बी इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. दीपाली अमारा, शालिनी, दीपाली, कई सारे लोगों ने आंसर किया, प्रथमेश एंड ऑल. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 4, विच सेज, विच कंट्री होस्टेड द आसियान डिफेंस मिनिस्टर्स मीटिंग प्लस, इन दैट डिफेंस मिनिस्टर राजनाथ सिंह पार्टिसिपेटेड वर्चुअली. योर ऑप्शन आर मलेशिया, सिंगापुर, वियतनाम, ब्रूनी. एक बात, दूसरी बात आपको ये बताना है कि आसियान का सेक्रेटेरिएट कहाँ है, ये आप हमको कमेंट सेक्शन में बताओ. एक ADM++ कहते हैं, ADMM+ मीटिंग होती है, आसियान के जो कंट्रीज हैं उनके डिफेंस मिनिस्टर्स की मीटिंग हुई, उसमें इंडिया के भी डिफेंस मिनिस्टर को बुलाया गया. आपको ये बताना है कि इस बार प्रेसिडेंट कौन है, तो द आंसर इज येस, वेरी गुड डी. ए लॉट ऑफ पीपल हैव आंसर्ड मी करेंटली, दीपांशु गोहर, विजय मोशाहिद, गोहर, अमन अलाहाबादी, अमारा, दीपाली, वाला राइट. सो सी, देखो यहाँ पे इंडिया है, इंडिया के ईस्ट में देयर इज अ कंट्री कॉल्ड म्यांमार. सो दीज आर द कंट्रीज फ्रॉम म्यांमार टिल हेयर, दीज आर द 10 कंट्रीज ऑफ साउथ ईस्ट एशिया. ठीक है, तो उसको हम लोग SEA लिखेंगे, साउथ ईस्ट एशिया. सो उसी से बना है आसियान, यानी ए आगे ऐड कर दिया, बाद में ए लगा दिया, एसोसिएशन ऑफ साउथ ईस्ट एशियन नेशंस. ठीक है, सो दीज आर द 10 मेंबर नेशंस. And yes, secretariat is in Jakarta. Very good. Kumar, Sunny and Shweta both are right. So, क्या होता है कि every year, first of all, let me tell you, यहाँ पे इंडोनेशिया में इसकी, इंडोनेशिया की कैपिटल है जकार्ता, which is where you will find the secretariat of ASEAN. ठीक है, और हर साल they do meeting every year. So, this time the president is here somewhere called as Brunei. Brunei Darussalam or Brunei is the president and it has invited other people. So Indian defense minister has also participated in this. Okay, India ke defense minister ne bhi is meeting mein online participate kiya. So these are the ASEAN members, Myanmar, Thailand, Cambodia, Singapore, Indonesia, Malaysia, Vietnam. Aap log dekh sakte ho, theek hai? Aur ye president hai is saal, theek hai? Okay, aur jo secretariat hai wo Jakarta mein, jo ki Indonesia ki capital. Yes. लेट्स मूव ऑन. यस, दीपांशु, प्रथमेश, कई लोगों ने आंसर किया है जकार्ता भी. वेरी गुड, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. सो दिस वी हैव आई थिंक डिस्कस्ड इट ऑलरेडी. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन. द नेक्स्ट क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 7, विच सीज, रोसैटम इज अ कंपनी ऑफ विच कंट्री दैट हैज स्टार्टेड द कंस्ट्रक्शन यूनिट वर्क फॉर यूनिट 5 ऑफ द कुदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट. योर ऑप्शन आर फ्रांस, जापान, रशिया, ऑस्ट्रेलिया. ओके, वीकली करंट अफेयर्स आई डू ऑन संडे, हमारा आई डू ऑन संडे एट 4 PM. ठीक है, यस, रोसैटम का ही कंपनी. वेरी गुड, सो ऐसे याद रखना, आर से रशिया, आर से रोसैटम. सो नाउ यू कैन रिमेंबर इट. देखो कहाँ पे, हियर इज इंडिया, दिस इज तमिलनाडु. सो तमिलनाडु के साउथ में देर इज अ प्लांट विच इज कॉल्ड एज कुदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट, कुदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट विच इज बींग बिल्ट बाई इंडिया अलॉन्ग विद द हेल्प ऑफ रशिया. सो इंडिया और रशिया की मदद से कुदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट बन रहा है न्यूक्लियर एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए. तो रशिया की जो कंपनी है रोसैटम वो बना रही है. ठीक है, तो अभी ये न्यूज़ में था, दिस इज द वेरी रीजन वाई आई हैव डिस्कस्ड इट. कंस्ट्रक्शन बिगिंस फॉर यूनिट 5 एंड यूनिट 6 ऑफ कुदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट से इज रशियन कंपनी रोसैटम. ठीक है, ओके, यस, कई सारे लोगों ने आंसर किया, यस, गोहर, यो एस, कुमार, सानी, श्वेता, संपदा, शालिनी, प्रथमेश, लॉट ऑफ पीपल आर राइट. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 8, विच सी इज, हु हैज बीन ऑनर्ड विथ द यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 इन द नॉन यूरोपियन पेटेंट ऑफिस कंट्रीज कैटेगरी. योर ऑप्शन आर देवाशीष मुखर्जी, सुमिता मित्रा, गरिकापति नरहरी शास्त्री, गोविंद राजन पद्मनाभन.
ठीक है, आपको ये बताना है कि किसको यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड 2021 से सम्मानित किया गया नॉन यूरोपियन पेटेंट ऑफिस कंट्रीज कैटेगरी में। देवशीष मुखर्जी को, सुमिता मित्रा को, गरिकापति नरहरि शास्त्री को, या गोविंद राजन पद्मनाभन को? एंड द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज बी, सुमिता मित्रा इज द राइट आंसर। दीपांशु, यो यो, गुहेर, प्रियंका भारती, मुशाहिद, श्वेता, यस, यू ऑल आर राइट। इंडो अमेरिकन केमिस्ट सुमिता मित्रा ऑनर्ड विद प्रेस्टिजियस यूरोपियन इन्वेंटर अवार्ड, सो बी इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन। विजय जी, संपदा, शालिनी, श्वेता, यू ऑल आर राइट, वेरी गुड। सो गाइज, एवरी वन प्लीज प्रेस द लाइक बटन, वी आर सीइंग ओनली 21 लाइक्स, 45 इज वॉचिंग, सो सबको एक बार लाइक प्रेस कर दो, है ना। द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 9। सो द क्वेश्चन नंबर 9 सेज, हु हैज बीन अपॉइंटेड एज US इंटरिम एनवॉय टू इंडिया? योर ऑप्शंस आर अतुल केशव, उदय सिंह टोंक, सुहास सुब्रमण्यम, रविंद्र भल्ला। देखो, इंटरिम का मतलब होता है टेम्प्रेरी, है ना, एंड एनवॉय मीन्स एम्बेसडर, राजदूत। सो US हैज सेंट इट्स एम्बेसडर टू इंडिया, सो इट्स अ टेम्प्रेरी एम्बेसडर, यू कैन से। एंड द राइट आंसर इज वेरी गुड, वेरी गुड। गोहर, यो यो, दीपाली, श्वेता, मुशाहिद, विक्रांत, हिडन, दीपाली, यू ऑल राइट। अतुल केशव, वेरी इंपॉर्टेंट, प्लीज रिमेंबर इट, स्टार मार्केट, ये आने का चांस है बहुत ज्यादा एग्जाम में, सो स्टार मार्क कर लीजिए। वाई इन आने का चांस है? बिकॉज ही हिमसेल्फ इज एन इंडियन ओरिजिन पर्सन, सो ही वॉज बॉर्न, ही इज फ्रॉम हरियाणा आई थिंक, सो दैट इज वाई, एंड ही वेंट टू USA, गॉट द सिटीजनशिप देयर, वहाँ की नागरिकता मिल गई, अब वहाँ से US ने अपना एम्बेसडर बना के इंडिया में भेजा है, सो हिज नेम इज अतुल केशव, सो प्लीज प्लीज डू रिमेंबर इट, ए इज द राइट आंसर। ओके, इज दीपाली, मानसी, दीवान, यू ऑल आर राइट। ओके, द नेक्स्ट वन इज द क्वेश्चन नंबर 10। सो द क्वेश्चन नंबर 10 सेज, इन अ मेजर बूस्ट टू एक्सपोर्ट ऑफ GI सर्टिफाइड एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस, अ कंसाइनमेंट ऑफ फाइबर एंड मिनरल रिच जलगांव बनाना हैज बीन एक्सपोर्टेड टू विच कंट्री? योर ऑप्शंस आर सऊदी अरब, ओमान, UAE, कतर। ठीक है, आपको ये बताना है कि GI सर्टिफाइड एग्रीकल्चर प्रोड्यूस एक जलगांव बनाना होता है, जलगांव महाराष्ट्र में एक जगह है, वहाँ वहाँ से जलगांव बनाना बहुत फेमस है, उसको किस कंट्री में भेजा गया है? द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन इज सी, UAE, यूनाइटेड अरब इमीरेट्स। यस, अनन्या चोपड़ा, वेरी गुड, उत्तम, वेरी गुड, ऑसम, अभिषेक, प्रियंका, गोहर, श्वेता, एवा यादव, अनन्या, बहुत सारे लोग, प्रियंका भारती, वेरी गुड, वेल डन। सो बहुत अच्छा परफॉर्मेंस आप लोग का, आई एम नॉट एक्सपेक्टिंग कि आप लोग इतना अच्छा आंसर कर पाओगे, बट येस, पीपल आर आंसरिंग इट। सो दीज आर GI सर्टिफाइड जलगांव बनाना दैट हैज बीन सेंट टू दुबई, सो दुबई इज अ सिटी इन UAE, यूनाइटेड अरब इमीरेट्स। ठीक है जी, हियर इज इंडिया, दिस इज UAE, यूनाइटेड अरब इमीरेट्स। ठीक है, उसमें बहुत सारे सिटी है, अबू धाबी, दुबई, शारजा, दीज एवरी वन नोज, राइट, सो इट्स अ वेरी फेमस प्लेस, तो आपको याद होना चाहिए। ओके, द नेक्स्ट वन इज द क्वेश्चन नंबर 11, विच सीज, हु हैज ऑथर्ड द बुक टाइटल्ड द सेवन सिंस ऑफ बीइंग अ मदर? योर ऑप्शंस आर नीना गुप्ता, विद्या बालन, ताहिरा कश्यप खुराना, जोया अख्तर। आपको ये लिखना बताना है कि ये किताब किसने लिखी है, सेवन सिंस ऑफ बीइंग अ मदर, नीना गुप्ता ने, विद्या बालन ने, ताहिरा कश्यप खुराना ने, या जोया अख्तर ने? गाइज, एवरीवन प्लीज प्रेस द लाइक बटन, सबको एक बार प्रेस कर दो, फेसिंग ओनली 29 लाइक्स। ओके, यस शिवम झा, व्हाट हैपेंड? ओके, सो द राइट आंसर इज सी, ताहिरा कश्यप खुराना इज द राइट आंसर। यस, अभिषेक, गोहर, अनन्या, उत्तम, विद्या, श्वेता, ए लॉट ऑफ पीपल, राइट, शी इज द वाइफ ऑफ आयुष्मान खुराना, वेरी फेमस एक्टर, एंड शी हैज रिटन ए न्यू बुक कॉल्ड एज द सेवन सिंस ऑफ बीइंग अ मदर। ठीक है, सो याद रखिएगा, फिल्म मेकर राइटर ताहिरा कश्यप खुराना। ओके, सो लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, द क्वेश्चन नंबर 12, विच सीज, हु हैज बीन अवार्डेड विथ सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटीज हाईएस्ट अवार्ड, ओपन सोसाइटी प्राइज 2021, इंपॉर्टेंट, स्टार मार्केट। ठीक है, ये सब पूछे जा सकते हैं। ठीक है, सेंट्रल यूरोपियन यूनिवर्सिटीज हाईएस्ट अवार्ड, ओपन सोसाइटी प्राइज 2021 को किससे सम्मानित किया गया? शी इज एन इंडियन, इसीलिए इंपॉर्टेंट है। KK शैलजा, स्मृति ईरानी, मेनका गांधी, सुमिता मित्रा, दीज आर ऑप्शन। ओके, वेरी गुड, ए इज द राइट आंसर, शी इज द फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर ऑफ केरला, सो लास्ट ईयर व्हेन लॉकडाउन हैपेंड, शी वॉज द हेल्थ मिनिस्टर, एंड इट इज सेड कि उन्होंने बहुत अच्छे से संभाला, ऐसा कहा जाता है। सो यस, दीपाली, शिवम, प्रथमेश, गुहर, प्रियंका, विजय, भाविका, अ लॉट ऑफ पीपल, ओमकार, शिवम झा, यस, वेरी गुड, केरला हेल्थ मिनिस्टर, KK शैलजा, बैक्स, प्रेस्टिजियस यूरोपियन अवार्ड, याद रखिएगा।
सो जिसमें हम हाईलाइट करा रहे हैं, स्टार मार्क कर रहे हैं, वो वाला ज़्यादा इंपॉर्टेंट है. ठीक है, शी इज़ अ फॉर्मर हेल्थ मिनिस्टर ऑफ केरला. ओके यस, 12 पे इज राइट आंसर. उजाला प्रवीण, शिवम झा, गोहर, यू ऑल आर राइट. लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, दैट इज क्वेश्चन नंबर 13, विच इज अकॉर्डिंग टू वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट 2021 रिलीज बाई UN KITAD, दैट इज UN Conference on Trade and Development, what is India's position as a recipient of foreign direct investment? Your options are 4th, 5th, 6th, 7th. देखो, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट निकाला गया UN KITAD के द्वारा, यानी UN Conference on Trade and Development के द्वारा. उसमें ये बताना है कि इंडिया की रैंकिंग कितना है FDI में. What is FDI? Foreign investment to your country. So जैसे अगर आइए इंडिया है, इसमें बाहर के लोग निवेश कर रहे हैं, है ना, विदेश से जो निवेश कहते हैं, है ना, इन्वेस्टमेंट फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज, दैट इज कॉल्ड एज FDI इन सिंपल टर्म्स. सो वॉट इज इंडियाज रैंकिंग एज फार एज नंबर ऑफ एज फार एज FDI इज कंसर्न, एंड द रैंक वन इज येस बी, 5th इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. इंडिया रिसीव $64 billion FDI इन 2020. सो येस, लेट स्टडी मानसी, कई सारे लोग सही हैं. इंडिया बिकम्स द 5th. एक और चीज़ याद रखना गाइज, येस गोहर, यू आर राइट. अगर फॉरेक्स रिजर्व पूछे, या जिसको हम लोग कहते हैं फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, कि व्हाट इज इंडियाज रैंकिंग एज फार एज फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इज कंसर्न, देन राइट नाउ इट इज 4th. ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं कीजिएगा. फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, बाहर से जो निवेश होता है उसको कहते हैं इन्वेस्टमेंट फ्रॉम फॉरेन कंट्रीज. फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व इज लाइक इंडिया इज हैविंग डॉलर्स, पाउंड्स, ये सब चीज़ जो आपके पास होता है दूसरी कंट्री की करेंसी, उसको फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व कहते हैं. उसमें इंडिया की रैंकिंग राइट नाउ 4th है. तो ये दोनों में कंफ्यूज नहीं कीजिएगा, बच्चे गड़बड़ा जाते हैं. ठीक है, इंडिया रिसीव्स $64 billion FDI इन 2020, 5th लार्जेस्ट रेसिपिएंट्स ऑफ इनफ्लोज. ओके गाइस, यस यस, किशन, अनन्या, मोशाहिद, अंजुम, वेरी गुड, राइट, यस, गोहर, दीपाली, वेरी गुड, वेरी गुड. ओके, यू ऑल आर परफॉर्मिंग वेरी वेल. हम एकदम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि आप लोग इतना अच्छे से परफॉर्म करोगे. वेरी गुड. ओके, नेक्स्ट वन इज आसन कंजर्वेशन रिजर्व हैज बिकम इंडियाज 38th रामसार साइट लोकेटेड इन विच स्टेट. सो एक रामसार कन्वेंशन होता है, रामसार कन्वेंशन टू प्रोटेक्ट वेटलैंड्स, वेटलैंड्स को प्रोटेक्ट करने के लिए रामसार कन्वेंशन है. सो हर कंट्रीज में एक रामसार साइट्स बनाई जाती है, बहुत सारी आइडेंटिफाई की जाती है ताकि उस वेटलैंड को स्पेसिफिकली प्रोटेक्ट किया जा सके. ठीक है, आपको ये बताना है कि अभी रिसेंटली आसन कंजर्वेशन रिजर्व है जो कि उत्तराखंड का पहला रामसार साइट है ना. यस, वेरी गुड, अलॉट ऑफ प्रथमेश, श्वेता, यो यो, आमिर, शिवम, विधि, ए लॉट ऑफ पीपल राइट. सो उत्तराखंड फर्स्ट रामसार साइट, आप देख सकते हो आसन कंजर्वेशन रिजर्व, प्लीज डू रिमेंबर इट. सो यस, दीपांशु, प्रियंका, मोहम्मद, आमिर, आरती, दीपाली, ऑल राइट. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 15, विच सेज इंटरनेशनल ओलंपिक्स डे इज ऑब्जर्व्ड एवरी ईयर ऑन विच डेट टू सेलिब्रेट स्पोर्ट्स एंड हेल्थ. योर ऑप्शन आर 22nd June, 23rd June, 24th June, 25th June, 27th June. दिस इज इम्पॉर्टेंट. देखो ये इंपॉर्टेंट क्यों है, बिकॉज रिसेंटली वी हैव सीन इंटरनेशनल ओलंपिक्स हैपनिंग. सो एंड इन फैक्ट इंडिया हैज़ वन गोल्ड ऑल्सो, विच इज़ अ वेरी गुड थिंग, विच इज़ अ वेरी गुड न्यूज़ फॉर अस. सो वी शुड बी अवेयर ऑफ द थिंग्स अराउंड इट. ठीक है, जैसे ग्लैड वगैरह में पूछते हैं कि ओलंपिक, जब कोई टॉपिक होता है उसके आसपास का सवाल पूछना शुरू करते हैं. तो एक ग्लैड 2022 के लिए भी इंपॉर्टेंट है अगर आप अगले साल अटेम्प्ट दे रहे हो. ठीक है, येस, द राइट आंसर इज बी, 23rd June इज द राइट आंसर, वेरी गुड. सो यस, सुदीप, गोहर, प्रियंका, दीपानु, आरती, मोहम्मद, आमिर, दीपालू, योयो, कुमार, ए लॉट ऑफ पीपल हैव आंसर्ड इट. इंटरनेशनल ओलंपिक डे इज ऑब्जर्व्ड ऑन June 23 एवरी ईयर टू सेलिब्रेट स्पोर्ट्स, वेरी इंपॉर्टेंट गाइस. हाँ, विधि, गोहर, यू ऑल आर राइट. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 16, विच सेज अकॉर्डिंग टू इंटरनेशनल एनर्जी फोरम अनाउंसमेंट, विच कंट्री विल होस्ट 9th एशियन मिनिस्टेरियल एनर्जी राउंड टेबल नेक्स्ट ईयर. योर ऑप्शन आर इंडोनेशिया, सऊदी अरब, कतर, UAE, इंडिया. आपको ये बताना है कि इंटरनेशनल एनर्जी फोरम के हिसाब से कौन सा कंट्री 9th एशियन मिनिस्टेरियल एनर्जी राउंड टेबल नेक्स्ट ईयर होस्ट करेगा. इंडोनेशिया, सऊदी अरब, कतर, UAE, इंडिया. विडो डे भी उसी दिन है संदीप, द सेम डे, राइट. पैरालंपिक्स से क्वेश्चन आ सकता है, अभी पैरालंपिक्स कंप्लीट नहीं हुआ इसीलिए अभी हम लोग उस पर भी चर्चा करेंगे. यस, E India is the right answer to this question. India to host 9th Asian Ministerial Energy Roundtable next year. Okay. Yes, Kumar, Sunny, Prathamesh, Aarti, Ujala, Paveen, you all are right. Okay, there is one homework. Ek homework hai. The Olympic is over now. The Tokyo Olympics.
what you have to do is go and find out how many gold India has won, how many silver India has won, and how many bronze India has won. ये पूछते हैं एग्जाम में कई बार, इंडिया ने कितना गोल्ड जीता है, कितना सिल्वर जीता है और कितना ब्रॉन्ज जीता है इस साल, दैट इज टोक्यो ओलंपिक्स 2020. ये होमवर्क है, जाइएगा नोट्स में लिख लीजिएगा, बिकॉज एग्जाम में इस साल भी आ सकता है और अगले साल क्लैट में भी आ सकता है और इस साल के एग्जाम्स में भी आ सकता है. सो प्लीज डू मेंशन इट इन योर नोट्स, फाइंड आउट दिस इज अ होमवर्क. ठीक है, ओके. द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 16. रेनॉन्ड पर्सनैलिटी जॉन मैकैफी पास्ड अवे रिसेंटली. ही वॉज अ पायनियर ऑफ वॉट? बैंकिंग सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, ब्लॉग, एंड्रॉयड सॉफ्टवेयर, दीज आर ऑप्शंस. एक बहुत मशहूर पर्सनालिटी है जॉन मैकैफी, उनका डेथ हो गया है. ही डाइड इन स्पेनिश स्पेन जेल, जेल में स्पेनिश स्पेन के जेल में उनका डेथ हो गया है. आपको ये बताना है कि ये पाइनियर थे क्या चीज़ के लिए? बैंकिंग सॉफ्टवेयर, एंटीवायरस सॉफ्टवेयर, ब्लॉग, एंड्रॉयड. ठीक है, ओके. द राइट आंसर इज बी, एंटीवायरस इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. सो यस, गोहर, अनन्या, शिवम, उत्कर्ष, शिखा, दीपांशु, श्वेता, मोहम्मद आमिर, विजय, अ लॉट ऑफ पीपल आर राइट. यस, एंटीवायरस, मैकैफी का एंटीवायरस बहुत फेमस था और इनका डेथ हो गया, इन्होंने ही बनाया था. जॉन मैकैफी, ही वॉज फाउंड इन अ प्रिजन सेल इन बार्सिलोना इन स्पेन. और बार्सिलोना बहुत मशहूर स्पोर्ट्स टीम है, आई वुड से फुटबॉल टीम है ना. ओके, सो बेसिकली बी इज द राइट आंसर. प्रियंका, यू, यू, अ लॉट ऑफ पीपल हैव आंसर्ड इट. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 17. Which says whose tenure has been extended as Attorney General of India? हाँ, कुछ questions repeated है. Yes, I agree. Some questions I have repeated because it is a revision. तो जो question हमको ज़्यादा important लग रहा है उसको हम दो तीन बार repeat करा दे रहे हैं ताकि so that in the examination you should not forget. That is the idea. ठीक है, whose tenure has been extended as Attorney General by the central government? Mukul Rohatgi, Tushar Mehta, Raghvinder Singh, K.K. Venugopal. And the right answer to this question is D. Very good. KK Venugopal is the right answer. Tushar, Ananya, SMP, Sachin, a lot of people are right. So, Attorney General is the senior most lawyer of central government. Or KK Venugopal, under Article 76, article yaad rakhiyega. And Tushar Mehta is the Solicitor General of India. Okay, ek bar kahin ALET mein question aaya tha, which of the following is not a constitutional post? Ye question aaya tha is saal ALET mein. तो सॉलिसिटर जनरल इज नॉट अ कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट. ठीक है, अटॉर्नी जनरल इज अ कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट. यूपीएससी चेयरमैन, सीएजी, चीफ इलेक्शन कमिश्नर, दीज आर कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट बिकॉज दैट इज मेंशन इन कॉन्स्टिट्यूशन. लेकिन सॉलिसिटर जनरल कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट नहीं है, यही सवाल आया था एग्जाम में और ये आपको मार्क करना था, इसीलिए ये सब चीज़ें आप लोगों को पढ़ती रहनी चाहिए. यस, सो डी इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. हिज टेन्योर हैज बीन एक्सटेंडेड बाई वन ईयर. ओके, लेट्स मूव ऑन टू द नेक्स्ट वन, द क्वेश्चन नंबर 18. Which says which two cities of India has jointly won the Smart Cities Award 2020? अच्छा, कोई पूछ रहे थे AMU के कोर्स से रिलेटेड. सो गाइज, यू कैन कॉल ऑन दिस नंबर 9650052904. कॉल ऑन देम, दे विल आंसर ईच एंड एवरीथिंग. कोई भी ग्रेड अप सुपर कोर्स से रिलेटेड कोई सवाल पूछना है तो इस पर कॉल करके पूछ सकते हैं. किस दो शहर ने स्मार्ट सिटीज अवार्ड जीता है? आई हैव टोल्ड यू हाउ टू रिमेंबर इट. इंदौर इज द क्लीनेस्ट सिटी. सो क्लीनेस्ट भी होगा तो आप समझ लेना, क्लीनेस्ट भी होगा तो स्मार्ट भी होगा, तो ऐसे याद रख लेना. एस से सूरत, एस से स्मार्ट, एंड इंदौर इज द क्लीनेस्ट. इंदौर हमेशा क्लीनेस्ट पे होता है रैंक ऑन पिछले 3-4 साल से. ठीक है, सो यस, बी इज द राइट आंसर. ओके, यस, दीपांशु, सिंपी, प्रियंका, यू ऑल आर राइट. तो ये याद रखना दो चीज, पहला है कि स्मार्ट सिटीज में इंदौर और सूरत रैंक वन है और यूपी जो है स्टेट वाइज रैंक वन पे, एंड यूनियन टेरेटरी में चंडीगढ़ है. ओके गाइस, यस, सिंपी, मोहम्मद आमिर, कुमार, यस, यस, यू ऑल आर राइट. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 19, व्हिच सेज हूज टर्म हैज बीन एक्सटेंडेड बाय वन ईयर बाय द सेंट्रल गवर्नमेंट एज सीईओ ऑफ नीति आयोग. वी के सरस्वत, राजीव कुमार, अमिताभ कांत, राजीव महर्षि. देखो, नीति आयोग के चेयरमैन पीएम होते हैं, है ना. वाइस चेयरमैन जो है राजीव कुमार, एंड सीईओ जो है वो अमिताभ कांत. ठीक है, ओके, सो अमिताभ कांत टेन्योर हैज बीन एक्सटेंडेड बाय वन ईयर. वेरी गुड, सी इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. नीति आयोग सीईओ अमिताभ कांत गेट वन ईयर एक्सटेंशन टिल जून 2022. सो नीति आयोग जो है वो 1 जनवरी 2015 को एस्टैब्लिश किया गया था. यस, ओके, यस, सी इज द राइट आंसर टू दिस क्वेश्चन. ओके,
The next one is, let's see how many of you can answer it. The question number 20, which says Pulitzer Prize is given in the field of what? Journalism, sports, medicine, music. These are your options. Okay, why I'm asking it? Because, okay, let me tell you ahead. Danish Siddiqui, ye important hai, yaad rakhiyega. This is very, very important. Danish Siddiqui was an Indian origin Reuters journalist. Reuters इसको पढ़ते हैं, Reuters लिखते हैं, Reuters photo journalist, right? And he was he killed in Afghanistan, है ना? आपने देखा होगा, he was martyred or killed, whatever you can say. So while doing his journalism, so he in fact got I think in 2018 that Pulitzer Award in journalism. ठीक है, तो याद रखिएगा, very very important. उनका नाम भी याद रखिएगा, Danish Siddiqui, associated with Reuters. So A is the right answer. A lot of people, let's study Priyanka Bharti, Ujala, Simpi Kumari, Omkar, Goher, Last Mile, Ujala, Shivam Jha, you all are right. A is the right answer to this question. Okay. Joseph Pulitzer ke naam pe diya aata hai, from USA. The next one is question number 21. Okay. How many of you can answer this question? This is a little unique question. I am asking it because very less people might be knowing it. So I am giving you a chance. Who was the first Indian to win an individual Olympic medal? पहले भारतीय इन ऑफ कोर्स आफ्टर इंडिपेंडेंस, आफ्टर इंडिपेंडेंस यानी आजादी के बाद, इंडिपेंडेंस है ना, आजादी के बाद पहले इंडियन जिन्होंने मेडल जीता हो, कोई भी मेडल, गोल्ड सिल्वर हो, उसकी बात नहीं हो रही है, पहले इंडिविजुअल जिन्होंने मेडल जीता हो ओलंपिक्स में, उनका नाम क्या है आपको बताना है. लेट्स सी हाउ मेनी ऑफ यू कैन आंसर. एंड यस पीपल, एवा यादव, तुषार, मुशाहिद, मुशाहिद, ओमकार, यस वेरी गुड. डी इज द राइट आंसर. के डी जाधव इज द राइट आंसर. प्लीज डू रिमेंबर इट इफ यू आर प्रिपेयरिंग फॉर क्लैट 2022. दिस इज ऑल्सो वेरी इंपॉर्टेंट. अगर आप 2022 क्लैट की तैयारी कर रहे हैं अगले साल, तो भी इंपॉर्टेंट है. इस साल अगर आप जो भी एग्जाम बचा हुआ है, BHU, BLAT, MHCT, उसमें भी पूछा जा सकता है. ठीक है, सो आप देख सकते हो उनकी वेबसाइट जाना. ही वॉज, उन्होंने ब्रॉन्ज मेडल जीता था 1952 की समर ओलंपिक्स में. सो 1947 में इंडिया आज़ाद हुआ, उसके बाद जो ओलंपिक्स हुआ 1952 में, तो यह लिखा हुआ, ही वॉज द फर्स्ट एथलीट फ्रॉम इंडिपेंडेंट इंडिया टू विन एन इंडिविजुअल मेडल. सो ही हैज़ वन ब्रॉन्ज, लेकिन पहला मेडल जीतने वाले के डी जाधव जी. सो प्लीज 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 रिमेंबर इट. आफ्टर इंडिपेंडेंस, इसलिए कि इंडिपेंडेंस से पहले नॉर्मन प्रिचर्ड ने भी जीता था, लेकिन इंडिपेंडेंस के बाद वाला ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा. ओके, यस यस गाइस, एवरीवन प्लीज प्रेस द लाइक बटन. और ये सतारा डिस्ट्रिक्ट से बिलोंग कर देते हैं, जो कि उस टाइम पर बॉम्बे प्रेसिडेंसी में था, अब हम लोग कहेंगे कि महाराष्ट्र में. ठीक है, उनका निक नेम था पॉकेट डायनमो. सो यस, डी इज द राइट आंसर. ओके, द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 22. नहीं, हॉकी प्लेयर नहीं थे, रेसलर समझते हो ना, जो ठापटक करने वाला. यस, सो द नेक्स्ट वन इज क्वेश्चन नंबर 22, विच सेज इन विच ईयर द भारत रत्न अवार्ड वॉज इंस्टीट्यूटेड. 1950, 1953, 1954, 1956. कभी कभी इस टाइप के सवाल आते हैं एग्जाम में, स्टैटिक पोर्शन में, इसीलिए मैंने ऐसा सवाल दिया है. ठीक है गाइस, ही वॉज रिलेटेड टू रेसलर, मैंने बताया तो. हाँ, केडी जाधव वॉज अ रेसलर, पहलवान जिसको हम हिंदी में कहते हैं. हाँ, सो भारत रत्न इज हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड, है ना, इंडिया का हाइएस्ट सिविलियन अवार्ड है. यू शुड बी अवेयर ऑफ इट. एंड द राइट आंसर इज सी, 1954. सो संदीप, ओमकार, लास्ट माइल, शिवम, एवा यादव, संदीप, यू ऑल आर राइट. ओके, सो सी इज द राइट आंसर. भारत रत्न वॉज इंस्टीट्यूटेड इन 1954. जस्ट गो एंड फाइंड आउट कि फर्स्ट भारत रत्न किसको मिला था. दिस इज अ होमवर्क, गो एंड फाइंड आउट कि इंडिया हैज गॉट द फर्स्ट भारत रत्न. एंड हु वॉज द इंडियन हु वॉज गॉट द फर्स्ट भारत रत्न, किसको मिला थी, आपको फाइंड आउट करके बताना है. ये होमवर्क है आपका, हो सकता है हम कल मेंटी क्विज में ये क्वेश्चन डाल दें. ओके, सो दिस इज ऑल अबाउट टुडेज क्लास. वी आर हैविंग अ क्लैट 2023 टू ईयर प्रोग्राम. सो वी आर हैविंग 400 प्लस लाइव क्लासेस, 80 प्लस मॉक्स, 150 प्लस सेक्शनल टेस्ट, 10,000 प्रैक्टिस क्वेश्चन. गाइज, यूज द कोड BIG50 टू गेट 50% ऑफ. ठीक है, सो 50% ऑफ चल रहा है, तो आप कोड यूज करिए BIG50 और 50% ऑफ का फायदा उठाइए. So yes, these are our experts from NLU, these are our other experts. So this is all about today's class. Thank you everyone, thank you for watching.